अनबॉक्सिंग एंड फर्स्ट लुक ऑफ Redmi Note 14 Pro Plus 5G स्मार्टफोन। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम Redmi की Note सीरीज़ के अंदर आने वाले एक और नए स्मार्टफोन Redmi Note 14 Pro Plus 5G की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। इसके जो भी प्राइसिंग स्पेसिफिकेशन एंड फर्स्ट लुक है उन सब पर हम डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहले आपको सबसे अपना स्मार्टफोन का बॉक्स देने को मिलेगा विद ब्रांडिंग ऑफ Redmi Note 14 Pro Plus ऑन द टॉप। तो चलिए अपने स्मार्टफोन के बॉक्स को करता हूँ ओपन एंड चेक करते हैं इसके अंदर आपको क्या क्या देखने को मिलेगा। दोस्तों यहाँ पर जैसे ही बॉक्स को हम ओपन करेंगे सबसे पहले अपना डिवाइस देखने को मिलेगा टॉप ऑन द साइड विद द ब्रांडिंग ऑफ Redmi ऑन द टॉप साइड। तो चलिए आई थिंक सो स्मार्टफोन को मैंने अलग साइड रख दिया। तो चलिए यहाँ पर इसको निकल कर रखता हूँ साइड में। आफ्टर डेट आपको यहाँ पर अपना स्मार्टफोन का पेपर देखने को मिलेगा, इसको करता हूँ रिमूव। एंड आफ्टर इट आपको एक फास्ट चार्जिंग देखने को मिलेगा ऑफ 130 वोट। एंड दोस्तों इसको भी रखता हूँ साइड में विद टाइप ए टू टाइप सी चार्जिंग केबल इन द बॉक्स। तो कुछ इस टाइप से अपना स्मार्टफोन का ओवरऑल बॉक्स कंटेंट आपको देखने को मिलने वाला है। बाकी इसके बाद अपना डिवाइस देखने को मिलेगा। सो लेट्स रिमूव द डिवाइस फ्रॉम द पॉलीथिन रैप एंड हियर इज द फर्स्ट लुक ऑफ द डिवाइस। यहाँ पर आपको ट्रिपल ए कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा। इन द बैक 200+13+2 का विद OIS सपोर्ट 4K में 13 एमएच तक की अल्ट्रा एचडी में आप इससे वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। ISO सेल HPX सेंसर देखने को मिलेगा इसके अंदर। एंड देखिए इस डिवाइस के जो फर्स्ट लुक है या फिर के लिए इसके जो फर्स्ट इंप्रेशन है वो काफ़ी ज़्यादा क्वाइट गुड एंड काफ़ी अच्छे होने वाले हैं। तो चलिए भी आगे बढ़ते हुए अपने स्मार्टफोन के पावर बटन को मैं करता हूँ प्रेस एंड लेट्स सेट फॉर द बूटिंग द डिवाइस। देन चेक करेंगे किस स्टेप सबको इसके स्पेसिफिकेशंस वगैरह देखने को मिलने वाले हैं। एंड हियर इज द बूट लोगो ऑफ MI स्मार्टफोन इज गेटिंग बूट। तब तक हम इसके थोड़े बहुत डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस की चर्चा करते हैं। देखिए स्मार्टफोन के अंदर आपको 6.71 इंचेस की प्रो एमोलेड स्क्रीन देखने को मिलेगी जिसका स्क्रीन रेजोल्यूशन 1018x2400 पिक्सल्स का होगा विद 395 ppi ऑफ पिक्सल डेंसिटी। HDR10 एंड 2020 हर्ट्ज की हाई फ्रीक्वेंसी PWM टाइमिंग देखने को मिलेगी विद DCI P3 कलर स्पेस एंड HDR10 प्लस सपोर्ट विद 10 बिट कलर डेप्थ। एंड दोस्तों डॉल्बी विजन का सपोर्ट भी इसके अंदर होने वाला है विद सनशाइन स्क्रीन एंड आई प्रोटेक्शन मोड। एंड दोस्तों अगर हम बात करें इसके यहाँ पर देखिए सपोज की तो कॉर्निंग ग्लास का प्रोटेक्शन इसके अंदर देखने को मिलेगा। उसके साथ साथ 144 उसकी रिफ्रेश रेट होगी विद 480 हर्ट्ज ऑफ चार्ज सिम्प्लिसिटी रेट। इसकी जो डिस्प्ले है वो ब्रेजलेस एंड बंचल होने वाली है। देखिए फ्रंट कैमरा की अगर हम बात करें तो फ्रंट में आपको एक सिंगल कैमरा देखने को मिलेगा। ये जो कैमरा है 32 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा होगा विद ISO सेल HPX सेंसर। एंड दोस्तों यहाँ पर आपको अगर मैं बात करूँ टेक्निकल्स वगैरह की तो मीडियाटेक की तरफ से आने वाला डायमेंसिटी प्रोसेसर इसके अंदर देखने को मिलेगा जो कि होने वाला है मीडियाटेक डायमेंसिटी 8020 एंड ऑक्टा कोर प्रोसेसर ये रहेगा विद 8GB रैम 256GB ऑफ इनबिल्ट मेमोरी। एंड दोस्तों अगर मैं बात करूँ इसके कनेक्टिविटी वगैरह की तो 4G 5G वोल्टी एंड ब्लूटूथ FA के सपोर्ट देखने को मिलेंगे विद USB टाइप सी वर्जन 2.0 एंड IR+ सपोर्ट। एंड दोस्तों यहाँ पर आपको देखिए 5500 mAh की बड़ी बैटरी देखने को मिलने वाली है। तो दोस्तों आपको स्मार्टफोन के जो स्पेसिफिकेशन है वो कैसे लगे आप हमें कमेंट करके बताइएगा। एंड दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं इस नए वीडियो में। बाय बाय, कीप वॉचिंग।